नमस्कार दर्शक बंधु मु लकी आपण मानक मो चैनल लकीज किचन रूम को स्वागत करुच्चे। आज आम आयुष मंत्रालय द्वारा दि जाइथिबा काढ़ा प्रस्तुत करवा। काढ़ा पीवा द्वारा शरीर रोग प्रतिशोधक शक्ति बढ़ी थाए, जहाद्वारा कि ठंडा ज्वर काश सहजरे हो न थाए। काढ़ा प्रस्तुत करने यही सब सामग्री दरकार। तो तुलसी पत्र 8-10टा, गुड़ 2 चम्मच, पान मधुरी 1 चम्मच, जुआणी 1 चम्मच, अदा छेचा आधा चम्मच, हलदी पाउडर 2टा गुजराती, 5-6टी लवंग, 4टी दालचीनी, 1 तेजपत्र, आधा चम्मच गोलमरिच गुंड, फाळे लेंबू, लुण आउ कला लुण। एबे इंडक्शन ऑन करिबा। गोटे जगह बसैबा, तादेरे हमें 2 ग्लास पानी दवा। एबे पानी गरम होगा को छाड़ी दवा। एबे पानी गरम हो गलानी, हमें रखिथिबा 1 चम्मच पान मधुरी पकेबा, 1 चम्मच जुआणी पकेबा, 1 अदा छेचा पकेबा, 1 चम्मच मर्च पकेबा, 1 तेजपत्र को खंड कर पकेबा, 3-4टी दालचीनी पकेबा, 5-6टी लवंग पकेबा, 2टा गुजराती की चोपा छड़ी पकेबा, आधा चम्मच हलदी पाउडर पकेबा। हलदी पाउडर शरीर रोग प्रतिशोधक शक्ति बढ़ाइबारे साहाय्य करथाए। 1 चम्मच गुड़ पकेबा। एबे ताको आस्ते आस्ते घांटिबा। आठ 10टी तुलसी पत्र पकेबा। तुलसी पत्र पकेबा द्वारा भल बास्ना आसी थाए और तुलसी पत्र शरीर रोग प्रतिशोधक शक्ति बढ़ाइबारे साहाय्य करथाए। प्रतिदिन यदि छोट पिला ठंडा होता है, तुलसी पत्र और मऊ यदि खाली पेटर देवे, ठंडा काश हो न थाए। कला लुण पकेबा। आपको आस्ते आस्ते घांटिबा, जहाद्वारा कि तुलसी पत्रटा भल से मिसीज। एबे हमें गोटे प्लेट घोड़े दबा, ताको 10 मिनट पे फुटिया छाड़ीदबा। मिनट हो गलानी, प्लेट टाक काढ़ीदबा, ताको आउ टिके चामच साहाय्य घांटी दबा। एबे हमें फाड़े लेंबू को चिपुड़ दवा। एबे आउ 10 मिनट फुटिया छाड़ीदबा। 10 मिनट हो गलानी, देखो पानी फुटी फुटी अधा हो गलानी, काढ़ा मध्य संपूर्ण भाव हो गलानी। एबे इंडक्शन को फ्लेम बंद करदबा और गोटे ग्लास को छाणीदबा।
ଏହି କାଢ଼ାକୁ ଛୋଟ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଅଧ କପ୍ ଓ ବଡ଼ ଲୋକମାନଙ୍କୁ 1 କପ୍ ଦେଇପାରିବେ। ଏହି କାଢ଼ାକୁ 3 ଦିନରେ ଥରେ ଲେଖେ କରି ପିଅନ୍ତୁ ଓ ଥଣ୍ଡା କାଶରୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରକ୍ଷା ପାଆନ୍ତୁ। ଆଶା କରୁଛି ମୋ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିବ। ଯଦି ଭଲ ଲାଗିବ ମୋ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବା ପାଇଁ ଭୁଲିବେ ନାହିଁ। ଆପଣମାନେ ମୋ ଭିଡ଼ିଓ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିଥିବାରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ।